आज मैं बनाऊंगी विंटर स्पेशल चाय। उसके लिए मैंने लिया है दूध और उसमें 2 चम्मच चाय पत्ती डालूंगी। चाय में डालने के लिए मसाला रेडी करना है। आधा टुकड़ा दालचीनी, 5 लौंग और 5-6 काली मिर्च लेनी है। इसको अच्छे से कूट लेना है, दरदरा कूटना है। कुछ इस तरह से कूट लीजिए। कूटने के बाद इसको चाय में डालेंगे। इससे क्या होता है, जो भी जुकाम, जो भी बीमारियां होती है वो दूर होती है, आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होती है। अब इसमें डालेंगे हाफ़ टेबल स्पून हल्दी और इसमें डालेंगे हाफ़ टेबल स्पून अजवाइन। इन सबको मिक्स करना है। मिक्स करके उबाल आने देना है। ये देखिए, धीरे धीरे इसमें एक तेज पत्ता छोटे छोटे टुकड़े करके डालने हैं। ये देखिए, कुछ इस तरह से इन सबको अच्छे से मिक्स कर देना है। एक उबाल आ जाए तो आप फ्लेम धीमी कर दीजिए। ये देखो, कुछ इस तरह से। और इसमें मैंने डाला है 1 चम्मच अदरक, घिस के डाला है मैंने। अब इसको थोड़ी देर पकने देंगे। थोड़ी देर पकने के बाद इसमें डालेंगे शक्कर। आप गुड़ भी डाल सकते हैं। गुड़ डालना हो तो जब आपकी चाय पक जाए लास्ट में डालना। ये देखिए, मेरी चाय तैयार हो गई है। इसको छान लेना है। ये देखिए, गरम गरम चाय ठंडियों में पीने में मज़ा आ जाता है। ये देखिए, आपके जुकाम, सर्दी, खांसी सब आराम कर देगा।